फ्रेंड, ये डायवेटर है। ये डायवेटर को चेंज करेंगे। चेंज करना बोलो तो ये नया फिटिंग हुआ है, इसको कवर निकाल के इसमें नया इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले ये नल फिटिंग करेंगे और इसका नीचे में ये प्लग है, इसको पहले खोल लेंगे। इसको खोलने के बाद इसमें टेप मारेंगे। टेप मारने से पहले इसको चेक कर लेंगे ब्रास एल्बो में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखो भी नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है? टाइट नहीं होगा बोलो तो ये ब्रास एल्बो अंदर में है, तो इसके लिए एक एक्सटेंशन नेपल लगाएंगे। ये नेपल है, देख रहे हैं। इसको अगर लगाएंगे ना तो 1 इंच साइज बढ़ेगा तो हो जाएगा। देखिए अब हो जाएगा, लेकिन इसके लिए सबसे पहले टेप मारना जरूरी है। टेपलोन टेप मारेंगे। अभी टेपलोन टेप मारेंगे। ये देखिए ये टेपलोन टेप है, इसको पहले ऐसा लपेटेंगे, उल्टा लपेटेंगे तो टाइट होगा। इसके लिए आपको अच्छा से टेप मारना होगा। ये देखिए जैसे कि हम टेप मार रहे हैं, भी इसको अच्छा से भी टेप मारेंगे। देखिए आप लोग अभी अच्छा से इसको टेप मारेंगे। उसके बाद इसको एक्सटेंशन नेपल लगाने के बाद फिर फिट करेंगे। इसको अच्छा टेप मारेंगे तब टाइट होगा। अगर अच्छा टेप नहीं मारेंगे तो बांधने नहीं किस होगा। अभी इसको टाइट कर दिया टेप मार के अच्छा, फिर इसको ये लगाएंगे। फिर इसमें भी टेप मारना होगा, इसमें भी टेप मारना होगा। अगर टेप नहीं मारेंगे तो फिर लीकेज करेगा। अभी देखिए इसमें टेप मारेंगे। अभी देखिए आप लोग टेप अच्छा मारेंगे, जितना अच्छा मारेंगे ना उतना अच्छा रहेगा, लीकेज नहीं करेगा बोलिए तो। अभी देखिए इसको टाइट करेंगे। अभी तक मस्त टाइट होगा। देखिए अभी टाइट कर रहे हैं। आपके पास पाना हो रहा है तो भी टाइट कर सकते हैं, लेकिन हम हाथ से टाइट कर रहे हैं बोलिए तो ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। लेकिन अच्छा से देखिए आप लोग, पूरा देखिए तो समझ में आएगा। ठीक है ना? अब इसको पूरा अच्छा टाइट कर दिया। अब देखो डायवेटर फिटिंग करेंगे। इसके लिए इसमें स्क्रू एक रहेगा, उसको खोलेंगे। देखिए आप ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन देखिए इसको खोल दिया। अभी इसको पूरा फिटिंग करेंगे। इसको फिटिंग करने से पहले ये देखिए इसका हैंडल है। ये देखिए इसका हैंडल घुमाने का हो गया, ठीक है ना? फिर देखिए इसका प्लेट है, इसका प्लेट निकालेंगे अभी और लगाएंगे। देखिए आप लोग वीडियो में बने में रहिए। अभी देखिए लगाएंगे इसको ऐसा पुश करके, ये लगता भी। देखिए अभी पूरा लग गया परफेक्ट। उसके बाद इसमें ये लगा देंगे। उसके बाद में ये इससे टाइट करना पड़ेगा। देखिए आप लोग इसी में लंकी रहता है। साथ में आप लोग खरीदेंगे ना तो साथ में लंकी रहेगा। देखिए ये छोटा स्क्रू दिख रहा है, अब ये लंकी है। ये लंकी वगैरह सब जाता है फिटिंग ही। अब इसको टाइट करना है। इसमें लंकी भी सेट लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ चेक कर लेंगे पहले। इसमें लगा हुआ है, लगा हुआ है तो ठीक है, नहीं लगा हुआ रहता तो जैसा लगाने के लिए। अभी इसको टाइट कर देंगे। देखिए अभी हम टाइट कर रहे हैं। टाइट करने के बाद पानी चालू करके चेक कराएंगे आपको। टाइट करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन करेंगे तो टाइट हो जाएगा अच्छा। अब इसको टाइट कर दिया अच्छा, और उसके बाद इसको टाइट करेंगे। इस शावर का कंट्रोल करने का है। देखो अभी इसको टाइट करेंगे अच्छा। अभी देखिए चालू कर दिया इसको। अभी इसको चालू करेंगे, अभी टेस्ट करेंगे। अभी देखिए पानी कैसे गिरेगा। बहुत मुश्किल से वीडियो बना रहे हैं भाई, अपने पास कोई आदमी नहीं है, अकेला बना रहे हैं। देखिए पानी आएगा। देखिए आप लोग का दिखता होगा ये पानी आ रहा है। ये देखिए पानी आ रहा है ना, ये पानी आ रहा है। ऊपर का चालू करना है तो इसको पुश करके ऊपर का आएगा। इसे उड़ाएंगे तो
देखिए क्या आएगा, दिख रहा है पानी कैसा। अभी देखिए फ्रेंड, अभी चालू करेंगे तो पानी जब जाएगा, अभी देखिए स्पॉट का आएगा, यानी कि नल का आएगा। देखिए अभी नल का आने लगा। अभी देखिए इसको घुमाएंगे ना, इसको तो ऊपर टावर का आएगा। देखिए इसको घुमाया, अभी ऊपर का आने लगा। देखिए ऊपर का रहा ना, मैंने पूरा फिटिंग कर दिया अच्छा से। देखिए इसको घुमाएंगे फिर तो टावर में आएगा, फिर इसमें आएगा स्पॉट में। देखिए